Hello grade learners, welcome back to grade 8 maths, and this is your chapter number 15, exponents. So you have already learned about what are powers and exponent in your previous class, and we are going to quickly recall about it. Whenever you have very small number or very large number, these numbers are always represented in the form of exponent with the purpose that you could read them quite easily, isn't it? So let's see, we have 4 written here 5 times. We are multiplying 4 by itself 5 times, and it could be written as 4 raised to the power 5. That means here 4 is the base and 5 is the exponent. This is the 5th power of 4. Similarly, if I write minus 9 raised to the power 3, that means you are multiplying minus 9 by itself 3 times, and you get this minus 9 as base and 3 is the exponent, and we call it as exponent notation or power notation. Let's move ahead. We'll take some examples of integral exponents of a rational number. So let's say we have a rational number here 2 upon 3, and it could be written as 2 upon 3 whole raised to the power 4. So here 2 upon 3 is the base and 4 is the power, that's the exponent. This is the base. And then let's say we have p upon q whole raised to the power any number n. That means you are multiplying p upon q by itself n times. And remember one very important thing, that if you have minus 1 raised to the power n and n is a even number, then the value will be positive. But if n is odd number like 1, 3, 5, 7, 9, then your answer will be minus 1. And then we come to positive integral exponent of a rational number. Let's say we have a upon b as any rational number, and we write a upon b raised to the power n. That means you are multiplying a upon b by itself n times. So here a is multiplied by itself n times, upon b is multiplied by itself n times, right? And it could be written as a raised to the power n upon b raised to the power n, where a upon b is called the base and this n is called the exponent. Understood? Now moving ahead, we have few examples here. Let's write 3 upon 4 whole raised to the power 3. So here we say 3 upon 4 is multiplied by itself 3 times. So this is 3 cube upon 4 cube. And you know 3 cube is 3 times 3 times 3. That gives you 27. Similarly, 4 cube is equal to 64. Take another example. I have minus 5 upon 7 whole raised to the power 2. That means minus 5 upon 7 is multiplied by itself. So when you say minus 5 times minus 5, that's equal to minus 5 square, and it is power 2. Power is even. That means your result will be positive. We get positive 25, and 7 square is 49. Understood? Now next example is, you have a rational number, you have to express it in the exponential form. So let's first break 81, and we get 81 is equal to 3 times 3 times 3 times 3, and it becomes 3 raised to the power 4, right? And if you write 625, it's equal to 5 times 5 times 5 and times 5, that is 5 raised to the power 4. So we write it as 3 raised to the power 4 upon 5 raised to the power 4, and it could be further written as 3 upon 5 whole raised to the power 4. So is tarah se hum apne kisi bhi rational number ko pehle prime factors ki form mein likhte hain aur fir usko exponents ki power mein express kar dete hain. Ek aur example lete hain. Yahan par hume diya hai minus 1024 upon 243. So minus 1024 ko humne break kiya, and we have written it as minus 4 raised to the power 5.
And similarly, अगर हमने 243 को ब्रेक किया, so we get 3 is multiplied by itself 5 times and we get 3 raised to the power 5. So finally, we write minus 4 upon 3 whole raised to the power 5. That becomes your answer. Let's move to the next example. We have minus 3 upon 5 whole raised to the power 4 multiply 1 upon 3 whole raised to the power 3. So first thing is we are going to write minus 3 upon 5 4 times and we are multiplying it by itself. Aur uske baad humne 1 upon 3 ko 3 times multiply kiya. And jab humne isko simplify kiya, to ye 3, 3 se cancel ho jayenge, right? And we are getting minus 1, minus 1 and minus 1. To humare paas kya bacha? Ek time minus 3. And minus 1 is written 3 times. Or denominator mein hume mila 5, 4 times, right? Toh hume numerator mil gaya 3, kyunki yahan minus 4 times aa raha hai, right? And even times aa raha hai, toh wo positive ho jayega. And denominator mein aa jayega 625. So your final answer is a positive number, right? Ek aur example lete hain. Yahan par minus 2 raised to the power 5 ko divide karna hai. Minus 1 upon 3 whole raised to the power 4. So we first write minus 2 raised to the power 5 as minus 2 multiply minus 2. Isko humne 5 times likha and divided by minus 1 by 3. Yahan par minus 1 by 3 ko humne 4 times lik diya. And jab hum isko simplify karenge, so the numerator becomes minus 32. और डिनोमिनेटर क्योंकि 4 टाइम्स माइनस 3 आ रहा है तो पॉजिटिव नंबर हो जाएगा और ये हो जाएगा पॉजिटिव 81 एंड फाइनली वी मल्टीप्लाई माइनस 32 बाय 81 वी गेट माइनस 2592 गॉट इट लेट्स कम टू अनदर टॉपिक दैट इज रेसिप्रोकल विद पॉजिटिव इंटीग्रल एक्सपोनेंट अब हमें मालूम है कि अगर 3 का रेसिप्रोकल लिखना है तो क्या होगा 1 अपॉन 3 एंड इसी तरह से अगर आपको 3 अपॉन 5 दिया है तो उसका रेसिप्रोकल होगा 5 अपॉन 3 दैट मीन्स न्यूमरेटर डिनोमिनेटर बन जाता है और डिनोमिनेटर न्यूमरेटर बन जाता है नाउ वी से इफ वी हैव अ नंबर p अपॉन q तो उसका रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा q अपॉन p बट बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ध्यान रखनी है कि डिनोमिनेटर कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए So we say the reciprocal of p upon q raised to the power n is equal to q upon p raised to the power n where n is always a positive integer. Ab baat karte hain negative integers ki. So if you have a power in negative, to yahan par humne example liya. Suppose hume 2 ka reciprocal nikalna hai. To 1 upon 2 ho jayega. Aur 1 upon 2 ka matlab 1 upon 2 raised to the power 1. एंड अगर हमने 1 अपॉन 2 रेज टू द पावर 1 को एक्सपोनेंट की फॉर्म में एक्सप्रेस किया तो वो बन जाता है 2 रेज टू द पावर 1 राइट सो वी से रेसिप्रोकल ऑफ 2 इज इक्वल टू 2 रेज टू द पावर माइनस 1 और ऐसे ही 2 रेज टू द पावर माइनस 1 का रेसिप्रोकल हो जाएगा 2 अंडरस्टूड अब ऐसे आपने लिया 3 स्क्वायर इसका रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा 3 की पावर माइनस 2 And further, I have taken an example 4 upon 5. 4 upon 5 ka square hai aur uska reciprocal likhna hai. Toh hum likhenge 4 upon 5 raised to the power minus 2. Iska reciprocal negative mein aa jata hai. Everything remains same. Bas power jo positive mein hoti hai, wo change ho jati hai negative mein. So, making a general statement, x की पावर माइनस a इज इक्वल टू 1 अपॉन x रेज टू द पावर a राइट एंड इट विल बी इक्वल टू 1 अपॉन x होल रेज टू द पावर a नाउ वी मूव अहेड कुछ एग्जांपल्स लेते हैं आप बताएंगे 4 क्यूब का रेसिप्रोकल क्या होगा दैट्स इक्वल टू 4 रेज टू द पावर माइनस 3 And we can also write it as 1 upon 4 raised to the power 3. And what is the reciprocal of minus 7 square? That will be equal to 1 upon minus 7 whole square. And if you have 3 upon 5 whole raised to the power 4, toh uska reciprocal kya hoga? It will be 5 upon 3 whole raised to the power 4. Toh aapka numerator or denominator apni place ko change kar denge. और आपकी पावर सेम रहेगी
And the same thing we have done here. Minus 4 upon 9 raised to the power 79 hai. तो उसका reciprocal हो जाएगा 9 upon minus 4 raised to the power 79. Now we come at laws of exponent. तो पहला law क्या है? The first law says that if x is a rational number or m or n, कोई भी positive integers हैं, then x raised to the power m multiply x raised to the power n, अगर हमें calculate करना है, तो answer हो जाएगा x raised to the power, इन powers को हम add कर देंगे. Example देखते हैं इसका. Minus 3 upon 4 raised to the power 3 दिया हुआ है. Multiply minus 3 upon 4 raised to the power 4 दिया हुआ है. अब base same है, तो base को हमने एक बार लिखा और powers को हमने add कर दिया. That is 3 plus 4 and we get minus 3 upon 4 raised to the power 7. And on solving, we get this answer. Understood? Next, आपका law आता है कि x अगर आपका कोई भी non-zero rational number है and m and n are positive integers such that m is greater than n और हम divide कर रहे हैं. That means x की power m divided by x की power n. So the powers will be subtracted. तो हमें answer मिलेगा x raised to the power m minus n. Understood? एक example लेकर आई हूँ आपके लिए. Suppose 5 upon 7 raised to the power 9 है. Divided by 5 upon 7 raised to the power 6 है. अब आपने जब इसमें division perform करना है, तो आप simply लिखेंगे 5 upon 7 raised to the power 9 minus 6, that becomes power of 3, and 5 cube is 125, 7 cube is 373, so this is your final answer. Now we take law number 3. Here, if x is any non-zero rational number, or m or n koi bhi positive integers hai, such that m is less than n, then x raised to the power m divided by x raised to the power n is equal to 1 upon x raised to the power n minus m. क्योंकि यहाँ पर n छोटा है, तो आपका जो result आएगा reciprocal की form में आएगा. Example से और अच्छे से clear होगा. यहाँ हमारे पास 3 upon 7 raised to the power 4 divided by 3 upon 7 raised to the power 6. So we see that here m is smaller than n, and when you write it as 6 minus 4, it will come in the denominator. So we say it is equal to 1 upon 3 upon 7 raised to the power 2. And this finally gives you 9 upon 49. तो ये 1 upon 9 upon 49 बन जाएगा और इसका reciprocal हो जाएगा 49 upon 9. That's your answer. Now, let's say 3 upon 7 को हमने power 4 में लिखा, divided by 3 upon 7 power 6 में लिखा, और अगर हम इसको simple first law से ही solve करते हैं, तो ये 4 minus 6 हो जाएगा, that will be equal to minus 2 power, right? तो हमारा answer बन जाएगा 3 upon 7 raised to the power minus 2, और हम इसको power को negative में से positive में convert करेंगे, तो 3 upon 7 raised to the power minus 2 will turn to 7 upon 3 raised to the power 2, 7 square is 49 and 3 square is 9, so your answer becomes 49 upon 9. Understood? Now we come to law number 4, कि अगर आपके पास कोई x की value है, जो non-zero rational number है, and m and n are some positive integers, then x raised to the power m raised to the power n is equal to x raised to the power m multiply n. That means इन दोनों को हम multiply कर देते हैं. Example से और अच्छे से समझ आएगा. 1 upon 4 आपको एक rational number दिया है, उसकी power 3 है और उसकी power 2 है. तो solve करने के लिए इन दोनों powers को multiply कर देंगे. 3 times 2 is 6 and you get 1 upon 4 raised to the power 6. And finally, 1 raised to the power 6 तो 1 रहेगा और यहाँ 4 को 6 times multiply किया. So we get 1 upon 4096. Now we come at law 5, which is called zero exponent law. Zero exponent का क्या मतलब होता है? कोई भी rational number दिया हुआ है, अगर उसकी power 0 हो जाती है, तो आपका answer हमेशा 1 आएगा. And remember here, x is not equal to 0. Let's take
4/9। अब 4/9 की पावर 0 है तो आपका लॉ कहता है उसका आंसर क्या हो जाएगा, 1। गॉट इट? सो 4/9 रेज टू द पावर 0 इज इक्वल टू 1। एंड नेक्स्ट लॉ नंबर 6 इज नेगेटिव एक्सपोनेंट। नेगेटिव एक्सपोनेंट का मतलब हुआ कि अगर कोई पावर आपको नेगेटिव में दी है तो आपका नंबर रेसिप्रोकल में टर्न हो जाएगा। सो इफ एक्स इज एनी नॉन जीरो रैशनल नंबर एंड एम इज अ पॉजिटिव इंटीजर, देन एक्स रेज टू द पावर माइनस एम इज अ रेसिप्रोकल ऑफ एक्स रेज टू द पावर एम। सो एक्स रेज टू द पावर माइनस एम इज इक्वल टू 1/ एक्स रेज टू द पावर एम। अब आपने लिखा 8/9 होल रेज टू द पावर माइनस 2, सो इट विल बी रिटन एज 1/8/9 रेज टू द पावर 2। और जब हमने इसको ओपन किया तो ये 8² / 9² बना एंड इट इज कमिंग इन द फॉर्म ऑफ 1/, राइट? तो यहाँ पर 9 स्क्वायर तो पहुँच जाएगा न्यूमरेटर में और 8 स्क्वायर आ जाएगा डिनोमिनेटर में, सो इट बिकम्स 81/64। अंडरस्टूड? सो दैट मीन्स इफ एक्स इज नॉन जीरो रैशनल नंबर एंड एम इज अ पॉजिटिव इंटीजर, देन एक्स रेज टू द पावर माइनस एम इज द रेसिप्रोकल ऑफ एक्स रेज टू द पावर एम। दैट मीन्स एक्स रेज टू द पावर माइनस एम इज इक्वल टू 1/ एक्स रेज टू द पावर एम। लेट्स मूव विथ सम मोर एग्जाम्पल्स, इससे आपका सारा कंसेप्ट अच्छे से रिवाइज हो जाएगा। तो हमने लिया एग्जाम्पल नंबर 5, यू हैव टू सिंप्लीफाई 3/4 रेज टू द पावर 3 मल्टीप्लाई 3/4 रेज टू द पावर 2। बेसिस सेम है, पावर्स डिफरेंट हैं और हम यहाँ पर प्रोडक्ट निकाल रहे हैं। दैट मीन्स फर्स्ट लॉ से आपकी पावर्स ऐड हो जाएंगी एंड वी से 3/4 रेज टू द पावर 3+2 दैट्स इक्वल टू 5 एंड वी गेट 3/4 रेज टू द पावर 5। तो यहाँ पर 3 टाइम्स मल्टीप्लाई होगा और डिनोमिनेटर में 4 5 टाइम्स मल्टीप्लाई हो जाएगा एंड वी गेट 243/1024। देन वी हैव अनदर एग्जाम्पल, यहाँ 2/3 रेज टू द पावर माइनस 2 मल्टीप्लाई 2/3 रेज टू द पावर 4 है, सो वी गेट 2/3 रेज टू द पावर माइनस 2+4 दैट्स इक्वल टू 2। सो वी राइट 2/3 रेज टू द पावर 2 एंड ये बना 2² / 3² विच इज इक्वल टू 4/9। गॉट इट? नाउ नेक्स्ट इज वी हैव अ नंबर 3/2 रेज टू द पावर माइनस 2 रेज टू द पावर माइनस 2 और दोनों पावर्स को मल्टीप्लाई किया तो ये बन गई पॉजिटिव 4। सो योर आंसर बिकम्स 3/2 रेज टू द पावर 4 विच इज इक्वल टू 81/16। लेट्स मूव फर्दर, वी टेक एग्जाम्पल नंबर 6, यू हैव टू सिंप्लीफाई 5/7 रेज टू द पावर 4 मल्टीप्लाई 7/5 रेज टू द पावर 2। सो वॉट विल यू डू हेयर? फर्स्ट थिंग इज यहाँ 5/7 है, यहाँ 7/5 है, तो अगर इसका रेसिप्रोकल लिखते हैं तो ये सेम हो जाएगा। तो इस 7/5 को हमने 5/7 बनाया और ये पावर 2 से बन गई -2। अंडरस्टूड? नाउ बेसिस आर सेम, पावर्स आर डिफरेंट और मल्टीप्लाई हो रहा है तो हम पावर्स को ऐड करेंगे, दैट मींस 4+-2 हो जाएगा एंड वी फाइनली गेट 5/7 रेज टू द पावर 2 विच इज इक्वल टू 5² / 7², राइट? नाउ वी कम टू बी पार्ट, हियर वी हैव -2/9 रेज टू द पावर -4 मल्टीप्लाई 9/2 रेज टू द पावर 2 एंड वी से इसका पहले रेसिप्रोकल लिखेंगे क्योंकि पावर नेगेटिव में है, सो इट टर्न्स टू -9/2 रेज टू द पावर 4 मल्टीप्लाई 9/2 रेज टू द पावर 4। एंड यहाँ पर इस माइनस को अलग किया हमने, इसको बनाया -1 रेज टू द पावर 4 एंड देन द रिमेनिंग बेसिस बिकम सेम। तो हमने -1 की पावर 4 को तो 1 लिखा एंड 9/2 की पावर 4+2 विच इज इक्वल टू 6 एंड वी गेट 9 रेज टू द पावर 6 एंड फाइनली ऑन सॉल्विंग वी गेट द आंसर।
Got it? Now, after this, we have another very interesting example where you have to simplify 2 upon 3 whole raised to the power 4 divided by 1 upon 3 whole raised to the power 4. Yahan division hona hai. So, what will you do? 2 upon 3 or 1 upon 3 different numbers hain. इनमें पहले हम डिवीजन परफॉर्म करेंगे और दोनों की पार सेम है तो यहाँ पार हमने 4 लिख दी. एंड व्हाट डू यू सी, 2 अपॉन 3 को एज इट इज़ लिखा, इस डिवाइड के साइन को मल्टीप्लाई बनाया, इस 1 अपॉन 3 का रेसिप्रोकल लिखा जो 3 अपॉन 1 बन गया. अब 3 और 3 कैंसिल आ गया एंड वी आर लेफ्ट विथ 2 रेज टू द पावर 4 विच इज इक्वल टू 16. सो इजी easy be easy lemon squeezy. Now let's take minus 3 upon 8 raised to the power 3 divided by 9 upon 4 raised to the power 3. यहाँ पर फिर आपका base different है but power same है. तो हमने क्या किया, minus 3 upon 8 divided by 9 upon 4 लिखा और power same जो है वो एक बार लिख दी. Now minus 3 upon 8 को पहले लिखा, divide से बना multiply, 9 upon 4 का बना 4 upon 9. And on solving, we get like this. Okay, तो numerator में बचा सिर्फ minus 1, 3, 2 times 6, ये denominator में आ गया, raised to the power 3. तो minus 1 cube is minus 1, 6 cube is 216, and we get minus 1 upon 216. And C part, this is exactly same pattern, so you will do it yourself. नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं जहाँ कोई x की वैल्यू मिसिंग है. यू हैव टू फाइंड मिसिंग x. सो लेट्स सी, इट इज 2 अपॉन 3 रेज टू द पावर माइनस 5 मल्टीप्लाई बाय 2 अपॉन 3 रेज टू द पावर माइनस 11 इज इक्वल टू 2 अपॉन 3 रेज टू द पावर 8x. अब अगर हम लेफ्ट साइड देखते हैं, बेस सेम है तो पावर्स ऐड हो जाएंगी. तो ये पावर्स हो गई माइनस 5 माइनस 11 and equals to 2 upon 3 raised to the power 8x. तो बेस सेम हो गया, अब पावर्स इक्वल हो जाएंगी. माइनस 5 माइनस 11 होता है माइनस 16, तो हम लिखेंगे 8x equals माइनस 16. सो what विल बी द वैल्यू ऑफ x, इट विल बी माइनस 16 अपॉन 8, दैट विल बी इक्वल टू माइनस 2. नाउ वी हैव अ एक्सरसाइज. तो हमने जितने भी लॉज सीखे हैं बेसिकली उन लॉज को हमने रिलेट करना है अपने हर क्वेश्चन से एंड वी हैव टू सी कहाँ पर कौन सा लॉ एप्लीकेबल होगा जिससे आपका क्वेश्चन स्क्वीज होकर सिंप्लीफाई हो जाएगा एंड फाइनली यू विल गेट द आंसर. सो ट्राई डूइंग दीज क्वेश्चन बाई योर ओन, दैट विल डिवेलप अ कॉन्फिडेंस इन यू. देन नेक्स्ट टॉपिक वी हैव इज साइंटिफिक नोटेशन. सो नॉर्मली साइंटिफिक नोटेशन क्या होती है, जब भी आपके पास बहुत बड़े या बहुत छोटे नंबर्स होते हैं, लाइक इफ़ यू वॉन्ट टू रीड द डिस्टेंस ऑफ सन फ्रॉम अर्थ और यू वॉन्ट टू रीड सम वेरी स्मॉल नंबर लाइक दिस इज़ अ मेजर ऑफ द डायमीटर ऑफ द हीलियम एटम. नाउ इट्स वेरी डिफिकल्ट टू रीड सच नंबर्स 0.00000022 सेंटीमीटर. तो इनको रीड करना हम साइंटिफिक नोटेशन से इजी कर देते हैं. लाइक हियर यू हैव टू रीड दिस नंबर, यू विल रीड इट 22 मल्टीप्लाई 10 रेज टू द पावर माइनस 9 एंड दिस नंबर इज नाउ रीडेबल. या हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं 2.2 मल्टीप्लाई 10 रेज टू द पावर माइनस 8. सो दिस इज़ अ साइंटिफिक नोटेशन और साइंटिफिक नोटेशन बहुत लार्ज या बहुत स्मॉल नंबर्स को एक्सप्रेस करते हैं इन द फॉर्म ऑफ 10 रेज टू द पावर सम पावर n. सो वी राइट इट एज k मल्टीप्लाई 10 रेज टू द पावर n वेयर k इज सम टर्मिनेटिंग डेसिमल जो हमेशा ग्रेटर देन इक्वल टू 1 होगा बट लेस देन इक्वल टू 10 होगा, राइट? And that is how we express the scientific notation. हम इसको standard form भी बोलते हैं और scientific notation भी बोलते हैं. So let's start with some examples here. You have to express the following numbers in standard form. तो सबसे पहले आपको एक number दिया हुआ है, मैं आपको rule सिखाऊंगी कि इसको standard form में कैसे लिखते हैं. Number का जो first digit है that is 4, उसके बाद हम decimal point लगा देते हैं. हमने लिखा 4. और ये सारे डिजिट्स जीरो से पहले वाले डिजिट्स को हमने यहाँ लिख दिया तो आपको मिला 4.1345, राइट? अब मल्टीप्लाई 10 लिखेंगे. अब 10 की पार क्या आनी है,
इस फर्स्ट डिजिट के बाद आप डिजिट्स काउंट करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 एंड यू राइट 10 raised to the power 9। अंडरस्टूड? अब सेम पैटर्न यहाँ पे फॉलो होगा, लेकिन यहाँ पर डेसिमल हमारा राइट साइड में मूव करेगा 3 के बाद, क्योंकि हमने फर्स्ट नॉन ज़ीरो डिजिट यहाँ पर 3 देखी है। अब कितना राइट मूव कर रहा है, उतनी 10 raised to the power नेगेटिव में होगी। सो इट इज़ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 एंड वी राइट डाउन 3.5 × 10⁻⁷ - 7। दैट्स योर आंसर। लेट्स कम टू नेक्स्ट एग्जाम्पल। हेयर यू हैव टू एक्सप्रेस द फॉलोइंग नंबर्स इन स्टैंडर्ड फॉर्म। एक नंबर दिया है आपको 39.7, तो डेसिमल प्लेस आपका फर्स्ट डिजिट की तरफ शिफ्ट हो जाएगा। तो ये 39.7 बन गया 3.97 एंड डिजिट से वन प्लेस आपका लेफ्ट मूवमेंट हुआ है, दैट मीन्स 10⁻⁰ हो जाएगा। जब राइट मूवमेंट है तो माइनस पावर हो जाएगी 10 की, और अगर लेफ्ट मूवमेंट है तो 10 की पावर हमेशा पॉजिटिव होगी। सो लेट्स ट्राई हेयर। यहाँ पर आपको ये नंबर दिया है और अगर डेसिमल नहीं दिख रहा तो दैट मीन्स डेसिमल यहाँ है, राइट? अब डेसिमल को आपको लेफ्ट मूव करना है 1 के बाद। तो कितने स्टेप्स मूव हुआ? 1, 2, 3, 4, 5 steps। वी विल राइट 1.6 × 10⁵। ओके, यहाँ पर ट्राई करते हैं। तो यहाँ डेसिमल आ गया। अब डेसिमल को कितने स्टेप्स मूव कर रहे हैं? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, राइट? तो आपका नंबर बन जाएगा 1.35 × 10⁻⁰। एंड इस क्वेश्चन में डेसिमल आपका राइट में शिफ्ट होगा, इट विल बी 4.5, और वन प्लेस शिफ्ट हो रहा है इसलिए ये बनेगा 4.5 × 10⁻⁹। ओवर हेयर आप क्या करेंगे, डेसिमल को यहाँ से राइट शिफ्ट कर रहे हैं 1, 2, 3, 4, 5 places, राइट? तो ये आपका नंबर बना 3.7 × 10⁻⁵। मूविंग फर्दर, यहाँ से डेसिमल पहुँचा 4 के बाद, तो ये बनेगा 4.0, और क्योंकि ये 10 डिजिट्स राइट शिफ्ट हुआ है ये बना 4.0 × 10⁻⁰। सो इंटरेस्टिंग। अब आपकी टर्न है इस एक्सरसाइज को ट्राई करने के लिए, एंड आफ्टर दिस वी कम टू द समरी ऑफ द चैप्टर। तो समरी में फर्स्ट थिंग क्या है, इफ़ पी अपॉन क्यू इज एनी नॉन जीरो रैशनल नंबर एंड एन इज एनी इंटीजर, देन पी अपॉन क्यू रेज टू द पावर एन इज इक्वल टू पी रेज टू द पावर एन अपॉन क्यू रेज टू द पावर एन, एंड रेसिप्रोकल ऑफ पी अपॉन क्यू रेज टू द पावर एन होता है क्यू अपॉन पी रेज टू द पावर एन। अंडरस्टूड? यहाँ पर हमेशा ध्यान रखना है एन आपका पॉजिटिव नंबर होना चाहिए, एंड इफ एक्स इज एनी रैशनल नंबर एंड एम एंड एन आर सम पॉजिटिव इंटीजर्स, देन यू हैव टू रिमेंबर दीज लॉज दैट एक्स रेज टू द पावर एम मल्टीप्लाई एक्स रेज टू द पावर एन इज इक्वल टू एक्स रेज टू द पावर एम प्लस एन, एंड इफ वी हैव एक्स रेज टू द पावर एम डिवाइडेड बाय एक्स रेज टू द पावर एन तो उसका बन जाएगा एक्स रेज टू द पावर एम माइनस एन। एंड फर्दर पावर ऑफ पार, पावर ऑफ पार में क्या होता है, एक्स की पावर एम रेज टू द पावर एन दिया है तो हमारी पावर्स मल्टीप्लाई हो जाती हैं एंड वी गेट एक्स रेज टू द पावर एम एन। एंड अगर किसी भी एक्स की पावर जीरो दी है, एक्स जीरो नहीं होना चाहिए, उसके अलावा कोई भी नंबर है उसकी पावर जीरो दी हुई है, तो आपका आंसर हमेशा वन आएगा। एंड फर्दर रिमेंबर दिस इज अ रेसिप्रोकल लॉ, एक्स की पावर अगर माइनस एम दिया हुआ है इट इज इक्वल टू वन अपॉन एक्स की पावर पॉजिटिव एम। एंड हाउ टू राइट साइंटिफिक नोटेशन, इन साइंटिफिक नोटेशन और स्टैंडर्ड फॉर्म अ नंबर इज ऑलवेज रिटन एज के मल्टीप्लाई 10⁻⁴ एन। हमेशा ध्यान रखना है के की वैल्यू 1 और 10 के बीच में एग्जिस्ट करेगी, दैट मीन्स के शुड बी ग्रेटर देन इक्वल टू 1 बट लेस देन 10। सो दिस इज ऑल वॉट वी हैव लर्न इन द चैप्टर। और अब आपकी टर्न आती है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करने की। आफ्टर डूइंग इट वी आर गोइंग टू मीट अगेन विद यू विद अ न्यू चैप्टर,
and we learn more interesting facts of mathematics, right? Goodbye. See you later.